बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लॉस एंजलिस की आग, अल्लाह का इंतकाम, पानी की ताकत भी खत्म, सुपर पावर कुदरत के सामने बेबस, तबाही ने लरसा दिया। जी हाँ व्यूअर्स, क्या आपने कभी सोचा है कि समंदर का पानी का इस्तेमाल जंगलाती आग बुझाने के लिए क्यों नहीं किया जाता? लॉस एंजलिस में तबाहकुन जंगलाती आग जिसने हजारों घरों को राख का ढेर बना दिया, दर्जनों जाने ले गया। क्या हम समंदर के पानी से आग बुझाने में अपनी जानें बचा सकते हैं, या ये खतरनाक नुकसानदेह साबित हो सकता है? ये सवाल हर किसी के जहन में गर्दिश कर रहा है, लेकिन हकीकत वो नहीं जो आप सोच रहे हैं। आइए जानते हैं वो सच्चाई जिसने माहिरीन को भी परेशान कर रखा है। जी हाँ व्यूअर्स, फायर फाइटर्स समंदर के पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं और कई मरतबा किया भी है, लेकिन यह अमल इतना आसान और महफूज नहीं जितना आप सोच रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक समंदरी पानी फायर फाइटिंग के आलात को नुकसान पहुंचा सकता है। पानी में मौजूद नमक पुर्जों को जंग आलूद कर सकता है और इसके लिए खसूसी सफाई की ज़रूरत होती है। इसके अलावा बड़ी और गैर मुस्तकिम लहरों के दरमियान समंदर से पानी उठाना फायर फाइटर्स और हवाई जहाज़ के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। यह हादसात का सबब भी बन सकता है, ख़ासतौर पर जब हवा तेज़ हो। समंदरी पानी का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ये ज़मीन और पौधों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। नमकीन पानी ज़मीन की साख्त और पीएच लेवल को मुतासर करता है, जिससे मुस्तकबिल में पौधों की नशोनुमा में रुकावट पैदा हो जाती है। तहकीक से पता चला है कि जहां नमकीन पानी का इस्तेमाल किया गया, वहां पर ज़मीन को अपनी असल हालत में आते हुए सालों लग जाते हैं। यही वजह है कि फायर फाइटर्स आमतौर पर करीबी झीलों और पानी के ज़खायर का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा महफूज और मौसर हैं। व्यूअर्स, अगरचा एमरजेंसी के दौरान समंदरी पानी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन इसके असरात और ख़तरात को नज़रअंदाज भी नहीं किया जा सकता। और व्यूअर्स, आपके ख्याल में इस बहरान से निपटने के लिए क्या बेहतरीन इकदाम किए जा सकते हैं? अपनी कीमती राय का इजहार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ नई आने वाली तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।